बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप सब दोस्तों को मेरे इस यूट्यूब चैनल असद समेजो ऑफिशियल में खुशामदीद। तो प्यारे दोस्तों, आज आपको बहुत ही अच्छी और बड़ी खुशखबरी सिंध और कराची वाले दोस्तों को इस वीडियो में मैं बता रहा हूं, जो कि महकमा मौसमियात की जो ताज़ा तरीन अपडेट है उसके मुताबिक। तो दोस्तों, आप सब दोस्तों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल असद समेजो ऑफिशियल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं मज़ीद अच्छी वेदर अपडेट के लिए। तो दोस्तों, आज की जो बहुत ही बड़ी और अच्छी खुशखबरी मौसम लवर के लिए है, जो कि इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही अच्छी तफसील के साथ बता रहा हूं। आप दोस्त इस वीडियो को मुकम्मल देखें, इंशाल्लाह इस वीडियो में आपको बेहतरीन इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। तो दोस्तों, महकमा मौसमियात की ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक आज से कराची समेत पूरी सिंध के अंदर जो है बारिशों का सिस्टम शुरू होने वाला है, जो कि तेज़ तूफ़ानी बारिशें मुतवक्क है। आज अभी भी कराची के अंदर जो है बारिशें शुरू हो चुकी है, किन किन इलाकों में अभी बारिश जारी है। और जो अभी आप स्क्रीन पर मनाजिर देख रहे हैं, ये स्ट्रॉन्ग जो क्लाउड्स आप देख रहे हैं, ये जो है अभी बन चुके हैं थरपरकर के अंदर और कराची, बल्कि आज पूरी सिंध के अंदर अभी भी सुबह से ही बारिश जो है शुरू हो चुकी है। लेकिन कराची के मुख्तलिफ इलाकों में कहीं तेज़ तो कहीं गरज चमक के साथ अभी भी बारिश जारी है, लेकिन सिंध के और भी कुछ मुख्तलिफ इलाकों में अभी जो है बारिश जारी है। तो दोस्तों, आज की थी अपडेट। अगर आपको पसंद आई तो हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब